सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल जया वर्मा ऑफिशियल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे और हमें भी ठीक है। तो अभी दोपहर का टाइम हो रहा है, तो अभी बज रहे हैं 2:30। तो फ्रेंड, मैं आज आप लोगों के लिए एक न्यू वीडियो लेके आई हूँ, जो रिक्वेस्टेड वीडियो है। बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही है इस वीडियो के लिए, तो मैं ये वीडियो बना रही हूँ आप सबके लिए। ढेर सारा प्यार दीजिएगा इस वीडियो पे, जैसे कि आप पिछले वाले वीडियो पे ढेर सारा प्यार दिए, तो ऐसे इस वीडियो पे भी आप लोग प्यार और सपोर्ट बना के रखिएगा गाइस। तो अभी मेरा बाबू उस रूम में है, टीवी देख रहा है, तो वहाँ पे मैं वीडियो नहीं शूट कर रही हूँ क्योंकि वो डिस्टर्ब करते हैं, तो इसलिए मैं यहाँ पे आ गई हूँ। तो आज का जो चैलेंजिंग वीडियो है वो है उबासी, मतलब जो जमाई आता है वही उसी टॉपिक पे वीडियो है। तो उसको मतलब मुंह में होल्ड करके रखना है उबासी को, जमाई को। तो अभी देखते हैं हो पाता है या नहीं फ्रेंड। तो आप लोग मेरे वीडियो में बने रहिएगा और ढेर सारा प्यार सपोर्ट दीजिएगा फ्रेंड। इतनी ज़्यादा मेहनत करते हैं तो आप लोग प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, और जो लोग नए हैं मेरे चैनल पे सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा फ्रेंड। ऐसी न्यू वीडियो देखने के लिए आप लोग कमेंट कीजिएगा, जिससे मैं वीडियो आप लोगों के पास, मतलब आप लोगों के लिए लेके आ पाऊँ मैं। तो आप लोग अच्छे अच्छे कमेंट करके जिस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, तो आप लोग प्लीज़ वो टॉपिक पे वीडियो, मतलब आप उस टॉपिक को बता दीजिएगा, तो मैं उस टॉपिक पे वीडियो लेके आऊँगी। कोई मतलब ऐसा भी मत बोल दीजिएगा कि मैं वो कर ना पाऊँ, ऐसा बोलिएगा कि जो मुझसे हो पाए मैं वही मतलब वीडियो शूट करके आप लोगों को मतलब आप लोगों को दिखाऊंगी। तो आप लोग प्यार और सपोर्ट बना के रखिएगा। तो चलिए मैं शुरू करती हूँ अपना ये चैलेंज, तो देखते हैं होता है या नहीं। तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा लास्ट तक, और स्किप बिल्कुल मत, सॉरी, आप वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा, आप पूरी वीडियो वॉच कीजिएगा गाइज। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैं 5 to 6 बार करके दिखाऊंगी, तो आप लोग वीडियो में बने रहिए। तो 3 बार हो गया फ्रेंड, तो अभी देखते हैं कितने बार हो पाएगा। तो फ्रेंड, मैं 7 बार कर चुकी और इससे ज़्यादा मैं नहीं कर पाऊंगी। तो जैसे लगता है मतलब सांस अटक जाती है। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, और जो लोग नए हों तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट में बताइएगा कि आप लोगों की इस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, तो मैं इस टॉपिक पर वीडियो आप लोगों के साथ लेके आऊँगी, आप लोगों के लिए लेके आऊँगी। तो आप ढेर सारा प्यार और सपोर्ट बना के रखिएगा। थैंक यू सो मच, बाय बाय, टेक केयर।